हेलो बच्चों, आज हम फिजिक्स की यूनिट को आगे बढ़ा रहे हैं और बड़े ही प्यार से हम फिजिक्स को पढ़ेंगे, ध्वनि को पढ़ेंगे। ध्वनि चल रहा, हमारा साउंड चल रहा है। साउंड में हम देखेंगे ध्वनि के गुण, और गुण मतलब होता है, तुम्हें पता है, गुण यदि ना मिले हमारी जिंदगी में तो ध्यान रखना हमारा संबंध नहीं होता है, जिससे हमारी जिंदगी आगे नहीं चलती। ऐसे ध्वनि को सुनने के भी गुण होने चाहिए, और ध्वनि को सुनने के गुण पहला जो है रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड, ये पहला गुण है, ध्यान रखना ध्वनि का, रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड। इसे हिंदी में बोलते हैं ध्वनि का परावर्तन। क्या बोलते हैं? ध्वनि का परावर्तन। क्या बोलते हैं? ध्वनि का परावर्तन। ध्यान रखना, ध्वनि का परावर्तन क्या होता है। यहाँ पर देखो, ध्वनि का परावर्तन बड़े प्यार से देखेंगे। ध्वनि का परावर्तन क्या देखेंगे? ध्वनि का परावर्तन। जैसे ये सतह है, यहां से ध्वनि आई और ध्वनि यहां से चली गई, ध्यान रखना, इसे बोलते हैं ध्वनि का परावर्तन। जिस प्रकार प्रकाश का परावर्तन होता है, उसी प्रकार ध्वनि का परावर्तन होता है, ध्यान रखना। यदि हम बातें करें कि ध्वनि के गुण की, ये डिपेंड करता है किस पर? ध्वनि का परावर्तन। ध्वनि का परावर्तन निर्भर किस पर करता है, मतलब डिपेंड किस पर है, निर्भर किस पर करता है। समझ गए? ये मत सोचना कि किस पर निर्भर करता है, तो ये निर्भर करता है ओनली, ध्यान रखना, क्षेत्रफल कितना बड़ा है इस पर निर्भर करेगा, और तल कितनी बड़ी है, ये क्षेत्रफल पर डिपेंड करता है। ध्यान रखना, किस पर डिपेंड करता है? क्षेत्रफल पर। क्षेत्रफल जितना बड़ा होगा, रिफ्लेक्शन उतना बड़ा होगा, ध्यान रखना। समझ गए? जिंदगी में ध्यान रखना, रिफ्लेक्शन जितना बड़ा होगा, उतना, मतलब जितना बड़ा आपकी या क्षेत्रफल होगा, उतना ही बड़ा रिफ्लेक्शन होगा, ध्यान रखना। देखो इसके उदाहरण क्या है, रिफ्लेक्शन होता कैसे। एक माध्यम से मान लो कोई ध्वनि आई और उसी माध्यम में लौट कर चली गई, उसे बोलते हैं रिफ्लेक्शन। क्या बोलते हैं? रिफ्लेक्शन। जैसे हम उदाहरण के लिए देखें, पर्वत पे होता है, ध्यान रखना, जैसे यहाँ पर दीवार पर होता है परावर्तन, पहाड़ पर होता है परावर्तन, ध्यान रखना। इसका नाम देखिए, पृथ्वी तल पर होता है, पृथ्वी तल पर होता है, क्या होता है? परावर्तन। रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट जैसे होता है, वैसे ही रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड होता है। क्या समझता है? चलो आगे हम देखें, आगे रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड देख रहे हैं हम यहाँ पर। परावर्तन की हम बातें करें यहाँ पर, यदि हमें परावर्तन की ध्वनि को स्पष्ट सुनना है, ध्यान रखें, यदि हमें बातें करें परावर्तन के प्रकार की, परावर्तन के अंदर भी प्रकार है, परावर्तन के कौन कौन से प्रकार है वो देखेंगे। तो परावर्तन के प्रकार, किसके प्रकार देखेंगे? परावर्तन के प्रकार, ठीक है। रिफ्लेक्शन ऑफ टाइप ऑफ रिफ्लेक्शन। यदि हम पहला प्रकार देखें यहाँ पर, तो इसे बोलते हैं प्रतिध्वनि। क्या बोलते हैं हम लोग? प्रतिध्वनि। बड़े प्यार से कहते हैं हम प्रतिध्वनि कहते हैं। क्या कहते हैं हम? प्रतिध्वनि कहते हैं। समझे? समझे? ध्यान रखना, प्रतिध्वनि में क्या होता है, टकरा के वापस जो ध्वनि आती है, जो ध्वनि आती है उसे परावर्तन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? उसे परावर्तन कहते हैं। पर वो परावर्तन कौन सा है? प्रतिध्वनि परावर्तन। इसे बोल सकते हैं प्रतिध्वनि परावर्तन। प्रतिध्वनि परावर्तन, समझ गए? प्रतिध्वनि परावर्तन
कहते हैं, प्रतिध्वनि परावर्तन कहते हैं। यदि हम आगे देखें प्रतिध्वनि को स्पष्ट सुनने के लिए, यदि कोई हमसे कह दे कि प्रतिध्वनि स्पष्ट, प्रतिध्वनि को यदि स्पष्ट सुनना, कैसे सुनना है, हमारे कानों तक स्पष्ट सुनाई देना चाहिए, तो जो श्रोता है और जो वक्ता है उनकी बीच की दूरी 17 मीटर होनी चाहिए। कितनी होनी चाहिए? 17 मीटर होनी चाहिए, तब स्पष्ट सुनाई देता है। प्रतिध्वनि सेकंड की यदि बातें करें हम, प्रतिध्वनि सेकंड की यदि हम बातें करें तो 0.1 सेकंड। यदि इतने समय के बाद यदि मान लो आवाज सुनाई दे रही, ध्वनि सुनाई दे रही है या साउंड सुनाई दे रहा है, तो वो हमेशा स्पष्ट सुनाई देगा। कैसे सुनाई देगा? हमेशा स्पष्ट सुनाई देगा। यदि हम वायु की बात करें, वायु में ध्वनि की चाल क्या है? तो 332 मीटर प्रति सेकंड, 332 मीटर प्रति सेकंड, ध्यान रखें। समझ गए? यदि हम दो श्रोता की बात करें, यहाँ पर देखो, मान लो ये था वक्ता और ये हमारे श्रोता, तो यहाँ पर प्रतिध्वनि थी 0.1 × 332। समझ गए? 0.1 है, ये पॉइंट है, यहाँ पर 332 ध्यान रखें। समझे नहीं समझे? तो ये हो जाएगा 33.2। इसमें जब 2 का भाग देंगे तो कितना आ जाएगा? 16.16। तो इसे हम लगभग में बड़े प्यार से 17 मीटर बोलते हैं। कितने मीटर बोलते हैं? 17 मीटर बोलते हैं। समझ गए? लगभग कितना? 17 मीटर। तो हम बड़े प्यार से इसे बोल देते हैं कि यदि हमें स्पष्ट ध्वनि सुनना है तो 17 मीटर की दूरी होनी चाहिए। अब यदि हम आगे देखें, यहाँ पर हमने स्पष्ट ध्वनि सुन ली, हम प्रतिध्वनि पढ़ रहे थे। यहाँ पर प्रतिध्वनि किस किस के काम में आती है, कहाँ पर उपयोग है इसकी प्रतिध्वनि के? तो प्रतिध्वनि के उपयोग, प्रतिध्वनि के उपयोग क्या है? ये प्रतिध्वनि का उपयोग। यदि हम देखें यहाँ पर प्रतिध्वनि के उपयोग, बहुत सारे उपयोग है इसकी जिंदगी में और लाइफ में। प्रतिध्वनि के बहुत सारे उपयोग हैं। यदि हम देखें पानी की गहराई, यदि हमें पानी की गहराई पता करना है, पानी की गहराई क्या पता करना है? पानी की गहराई पता करना है तो प्रतिध्वनि से हम लोग कर सकते हैं। यदि हमें किसी पहाड़ की बीच की दूरी याद करना है, किसी के पहाड़ के बीच की दूरी, पहाड़ के बीच की दूरी ध्यान रखना, यदि हमें पता करना है तो प्रतिध्वनि से हम लोग कर सकते हैं। ध्यान रखना। समझ गए? महासागरों की गहराई, यदि हम देखें यहाँ पर महासागरों की गहराई, महासागरों की गहराई, पानी की गहराई, पहाड़ों की गहराई, पहाड़ों की दूरी ध्यान रखना। समझ गए? ये सोनार का काम भी करता है। कैसे काम करता है? ये सोनार का काम भी करता है। समुद्र में सोनार का काम भी करता है। कैसे काम करता है? ये सोनार का काम भी करता है। करती है। ये जो ध्वनि है वो सोनार का काम भी करती, ध्यान रखना। और भी बहुत सारे इसके उपयोग हैं जिंदगी में। अब हम यदि आगे देखें, ये था परावर्तन का पहला रूप या पहला टाइप, जैसे हम बोलते हैं प्रतिध्वनि। हमने प्रतिध्वनि देखी, अभी प्रतिध्वनि देखी हमने। अब देखेंगे अनुरणन। अनुरणन समझ गए? अनुरणन क्या होता है वो देख। प्रतिध्वनि हमने देख ली, यहाँ पर प्रतिध्वनि क्या होती है। यदि अनुरणन की बात करें, जो हमने जितनी भी चीज यहाँ पर लिखी है, पहाड़
समझ गए? आपकी पर्वत, दीवार, इन तक आवाज जाती है, ध्यान रखना, और टकरा कर जो वापस आती है। और हमने कई बार देखा है हमारे घरों में कि हमारे पिताजी जब घर में नहीं होते तो हम बहुत तेज गाना सुनते हैं। पिताजी और मम्मी जब घर में नहीं होती हैं तो बहुत तेज गाना सुनते हैं, और जैसे ही हमारे पिताजी आ जाते हैं या मम्मी आ जाती है, हम साउंड को बंद कर जरूर देते हैं, पर बंद एकदम से नहीं होता है। कुछ देर तक आवाज आती है, कुछ देर तक आवाज आती है। इसी गुण को बोलते हैं अनुरणन। क्या बोलते हैं हम लोग? इसी गुण को बोलते हैं अनुरणन। समझ गए? और अनुरणन किस पे डिपेंड करता है, यहां पर देखें। यदि हम अनुरणन की बात करें, अनुरणन किस पे डिपेंड करता है, किस पर निर्भर रहता अनुरणन? समझ गए? कुल अवशोषक व क्षेत्रफल पर, ये दोनों चीजों पर डिपेंड करता है। कुल अवशोषक कितना हो रहा है और कुल क्षेत्रफल कितना है, इन दोनों पर। अनुरणन की एक शर्त और है, यदि हमें इसे स्पष्ट सुनना है। क्या सुनना है? स्पष्ट सुनना है। यदि हमें इसे स्पष्ट सुनना है तो कम से कम, ध्यान रखना, 0.8 सेकंड से कम ही टाइम रहना चाहिए। कम टाइम। देखो, यदि अनुरणन हमें सुनना है, समझ गए, मान लो 2 बार हमें सुनना अनुरणन, तो 0.8 सेकंड से कम का समय होना चाहिए। यदि 0.8 सेकंड से ज्यादा का समय है तो अनुरणन ध्वनि आएगी तो, बट स्पष्ट नहीं आएगी। ध्वनि कुछ आपको कुछ अलग सुनाई देगा। यदि हम बात करें अनुरणन की, यदि बातें करें तो अनुरणन काल, ध्यान रखना, टी से दर्शाते हैं अनुरणन काल को। ध्यान रखना, कभी देखना, टी से दर्शाते अनुरणन काल, ए से दर्शाते अवशोषक क्षेत्र, एरिया, इसे बोलते एरिया, अवशोषक क्षेत्रफल। समझ गए? यदि हम यहाँ पर बात करें भी, तो भी यहाँ पर वॉल्यूम मतलब हॉल का आयतन। वॉल्यूम मतलब क्या होता है? किसी भी यदि हॉल में हम सुन रहे हैं तो हॉल का आयतन क्या हो जाएगा? हॉल का आयतन। ध्यान रखें। समझ गए? थैंक यू, धन्यवाद। इससे आगे हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे।